नमस्कार जय जगन्नाथ। तो आज गोटे आउ गए बढ़िया जिनस जाना बाड़ी भितर हाँ माने बाड़ी घर केमती बहुत बहुत पुराना थंडा जर काश कफ ये सबू माने आम रोग के कौन भल हम माने सब आम जन्मरू पूरा आयुर्वेदिक चिकित्सा मो जेजेमा जेजेमा बापा जेजेमा मैंने बुढ़ा बुढ़ीकर पुराणा चिकित्सा थिला। तो केमती कौ कौ बाड़ीर पत्र सब आणिकी केमती रस बाहर करके पि जाए बहुत जमीन तो गाँव में रोथे जानी बट जो मैंने जानी नथिबे तांको पई हुए तो दरकारी हो पारे। तो हाँ तो यहाँ हूँ गंगशिउली जो झरा फूल तार पत्र झरा शेफाली तार पत्र केतेटा 6-7 खंडे आ पत्र निहब 3-4 रक पत्र ए मिसब 3 प्रकार पत्र मिसब हाँ तो आम देखा कौन कौन मिसब तो गंगशिउली पत्र आणलु 6-7 नेक्स्ट जावा नेक्स्ट गछ पाक तो सेठू नहीं आसले ताकू कह जाए कौन सिंगारार पत्र ना गंगशिउली झरा फूलर पत्र कि एपटे एवं आसचे सब बाड़ी भितर ही बासंग पत्र यहाँ हूँ बासंग पत्र सिंगारार पत्र पूरा आम देसी भाषा काशपाई बासंग पत्रटा काशपाई तो यहाँ हूँ मुख्य काशपाई काश ठंडा जर सबूपाई नहीं चल ए भी 6-7 चलो तापर एठी आसले तुलसी गचर तुलसी पत्र छिड़ा हम बासंग पत्र सिंगारार पत्र तुलसी पत्र यहाँ को किए न जानी तुलसी पत्र तुलसी चौरारू छिड़ा हेनी तार टाइम थाए कौन मंत्र फंत्र पढ़ी छिड़ा पड़े तो होगला कलेक्शन 3 रक पत्र एवं केमती अदा टे पकईकि केमती जो तुलसी पत्र सिंगारार पत्र और बासंग पत्र सबू पूरा भल से धोईदबा तापर ये अदा भी खंडे नहीं अणाई पत्र गुड़ा सब धुआ जाइए अदा खंडे अणाई जस्ट एति बड़ अदाटे छेचा हम पत्र 3 प्रकार और अदा सब छेची देकी तार रसटा हाँ से पड़ो पचर आगे पत्रटा ये छेची ना शिल सुविधा ना ग्राइंडर ग्राइंडिंग हम छेची देकी तार रसटा बाहर करा छांकी नदेले पत्र गुड़ा सब तंटे लगे एमती 2-3 थर करके छेचिकी भल से तार रसटा बाहर करने हम तापर मुँह को पकई फेंटा हम से नेक्स्ट देखा केमती हम छांकिना चुपा गुड़ाक टे अलग कर दिया हम तो रस पाखापाखि के 8-10 चामच पाखापाखि होगले रस जन गोटे लोक सफिसीयंट आपको दिन में 2 थर खाइले भी आहरी भल थे सकाଳେ खाली पेट्रे आ थे संध्यारे खाली पेट्रे ना सकाळ और संध्या खाली पेट्रे टे छेचरे टे पानी पकईदेवा देले आड़े भल से रस बाहरी आसो पत्र को छेची देकी लुहार जेकोसी गोटे किसी छुरी खुसुणी जहाँ भी लुहा जिनस को पूरा भल से गरम कराहब कर केमती चेंका जीव से रस चलन देखा चलो तो छुरीटा को पूरा गैस जलैकिना जुरसुर से पूरा गरम कर दिहब कर से जो आग गरम कर सारी देखा पूरा रसटा भी गरम हो गला तो ये छुरीटा को पूरा गरम कर आणिकी जो रसटारे लगेदेले तार धुआं बाहरी गला हाँ देकी महू एवं पड़ो टे चामचे पाखापाखि 1 चामच पाखापाखि महू पका हम देकी फेंटे देकी भलसे तो ये होगला से रस रेडी ठंडा जर काश जिते भी पुराना जर बहुत अधिक काश फाश सब रोग बहुत जल्दी भल हो सकाଳେ थे आ संध्यारे थे खाली पेटे खाइले बहुत भल तो मुझे पीकी देखा पूरा कष्टर काम एक्चुअली पीवा बहुत कष्ट कारण बहुत टेस्ट टे कड़ा लगे कड़ा कड़ा माने टे पितालिया लगे बहुत कड़ा टेस्ट लगे आखि बंद करके गोटे घोटर पीबार अच्छी मत भी थंडा जर अलरेडी हो छाड़ी गला फिर भी पी दूसरी देहपाई भल ना जेहेतु बनई पी दूसरी तो आज वीडियो एंड कर दे पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो आउ कि नुआ वीडियो सहित बाय बाय।
आज ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏ ଯେଉଁ ପତ୍ର ସବୁ ବିଷୟରେ କହିଲି ଏଇଟା ମୁଁ ମୋ ମନରୁ କହୁନାହିଁ, ଏଇଟା ଆମ ପୂର୍ବପୁରୁଷରୁ ଏମିତି ବ୍ୟବହାର କରି ଆସୁଛନ୍ତି ଆଉ ତାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିକି ବହୁତ ଉପକାର ମଧ୍ୟ ପାଉଛନ୍ତି। ଆପଣମାନେ ବି ଚାହିଁଲେ ଆକୁ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ବନେଇକି ପିଇପାରିବେ ଆଉ ଥଣ୍ଡା ଜ୍ୱର କାଶ ଏସବୁରୁ ଦେଖିବେ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ରିଲାକ୍ସ ମିଳିବ। ସମାନ ପରିମାଣରେ ବାସଙ୍ଗ ପତ୍ର, ସିଙ୍ଗାର ପତ୍ର ଆଉ ତୁଳସୀ ପତ୍ର ତିନିଟା ଯାକୁ ନେବେ, 6-7ଟା ଲେଖା ପତ୍ର ସବୁଥିରୁ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଭୁଲିବେନି।